Good morning, my dear students. This is Neeraj Kumar, your English teacher. Today, I'll explain you a new chapter, that is our visit to Cambridge. I hope you will be listening to me very carefully. Here I start. This is the story of a meeting between two extraordinary people. So, my dear students, ये कहानी है एक meeting, एक मुलाकात between two extraordinary people. Means दो extraordinary people के बीच में. Both of them disabled. दोनों ही disabled है. That means having problems in body. Or differently abled, as we now say. Disabled in the sense different abled means having problems in body. Stephen Hawking is one of the greatest scientists of our time. Here a little description about Stephen Hawking. तो मतलब हम किसके बारे में पढ़ेंगे? Stephen Hawking के बारे में हम पढ़ेंगे. Who is one of the greatest scientists? वो कौन है कि एक बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट रहे हैं ऑफ आर टाइम, हमारे वक्त के. ही सफर्स फ्रॉम अ फॉर्म ऑफ पैरालिसिस दैट कन्फाइंस हिम टू अ व्हील चेयर. उन्हें बहुत सहना पड़ा. ही सफर्ड अ लॉट बिकॉज ऑफ पैरालिसिस. He was a victim of paralysis that confines him. और उस paralysis की वजह से he had to be on wheel chair. उन्हें अपनी ज़िंदगी wheel chair पर बितानी पड़ी. Now next, and allows him to speak only by punching buttons on a computer. And whatever he wanted to speak, it was all possible with the help of computer. He used to punch the words, he used to punch the key, then computer uttered pronunciation of the words. Now next, which speaks for him in a machine like voice. So there would have been a kind of software in the computer that used to speak with the help of pressed keys by Stephen Hawking. Firdaus Kanga is a writer and journalist who lives and works in Mumbai. Firdaus Kanga एक writer हैं, एक journalist भी हैं, who lives जो रहते हैं और काम करते हैं मुंबई में. Kanga का जन्म हुआ था with brittle bones, कमज़ोर हड्डियों के साथ. Here I am talking about Firdaus Kanga. यहाँ मैं Firdaus Kanga के बारे में बात कर रहा हूँ. He was born with brittle bones, right? Brittle bones के साथ उनका जन्म हुआ था, means कमज़ोर हड्डियाँ. That tended to break easily. इतना था कि वो जब छोटे से थे, when he was a child, तो जब वो चलते थे, because of, you know, just due to walking only, bones got broken, हड्डियाँ टूट जाया करती थी. Now you can imagine how much he must have suffered, how much pain he must have gone through, how much pain he must have felt. Like Hawking, Kanga moves around in a wheelchair. Jis tarike se Stephen Hawking was completely confined to wheelchair only, so Firdaus Kanga as well, completely confined onto the wheelchair.
द टू ग्रेट मैन एक्सचेंज थॉट्स। हम चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, मीन्स एक्सचेंज ऑफ थॉट्स बाय देम ऑन व्हाट इट मीन्स टू लिव लाइफ इन अ व्हीलचेयर, कि एक जिंदगी को बिताना व्हीलचेयर पर कैसा होता है। हाउ डज इट मेक यू फील, व्हाट काइंड ऑफ एक्सपीरियंस इट इज, एंड हाउ द सो कॉल्ड नॉर्मल पीपल रिएक्ट टू द डिसेबल्ड। व्हेन दीज डिसेबल्ड पीपल मीट नॉर्मल पीपल, सो व्हाट नॉर्मल पीपल से, व्हाट आर देयर ओपिनियंस, व्हाट आर देयर सजेशंस टू डिसेबल्ड पीपल। नाउ लेट अस मूव अहेड माय डियर स्टूडेंट्स। कैम्ब्रिज वॉज माय मेटाफर फॉर इंग्लैंड एंड इट वॉज स्ट्रेंज दैट व्हेन आई लेफ्ट इट हैड बिकम ऑल टुगेदर समथिंग एल्स बिकॉज आई हैड मेट स्टीफन हॉकिंग देयर। देखिए कहानी शुरू होती है फिराडस कांगा से, दैट ही हैड बीन टू कैम्ब्रिज, वो कैम्ब्रिज गए, राइट, कैम्ब्रिज बेसिकली इन इंग्लैंड, राइट, अ वेरी वेरी प्रोमिनेंट, वेरी वेरी प्रोमिनेंट, वेरी इमिनेंट यूनिवर्सिटी इट इज देयर, राइट। एंड इट वॉज स्ट्रेंज, मुझे बड़ा अजीब लगा, मतलब फिराडस कांगा कहते हैं, फिराडस कांगा को बड़ा अजीब लगा, व्हेन ही लेफ्ट इट, जब उन्होंने कैम्ब्रिज को छोड़ा, इट हैड बिकम ऑल टुगेदर समथिंग एल्स, क्योंकि वहां पर बहुत बदलाव आ गया था, बिकॉज आई हैड मेट स्टीफन हॉकिंग देयर, क्योंकि मैं वहां पर किससे मिला, मैं वहां पर स्टीफन हॉकिंग से मिला। तो क्या बदलाव आ गया, What kind of meeting it was? ये जो meeting थी उन दोनों की, ये किस तरह की meeting थी, क्या हुआ, like means all the things we will know with the help of this chapter. It was on a walking tour through Cambridge. मैं क्या कर रहा था, what I was doing? मैं Cambridge एक तरीके से एक trip पर था, एक tour पर था, Cambridge में घूम रहा था। That guide mentioned Stephen Hawking. तो एक means I met a guide there. मैं एक guide से वहाँ पर मिला, right? Mentioned Stephen Hawking, जिन्होंने मुझे बताया, who actually told me about Stephen Hawking के बारे में मुझे बताया। Poor man. Who is quite disabled now? कि वो पूरी तरीके से disabled है, हालांकि ही इज अ वर्दी सक्सेसर टू इसाक न्यूटन, हालांकि वो एक मतलब एक कामयाब इंसान है बहुत ज़्यादा, एक तरीके से वर्दी सक्सेसर का मतलब होता है एक वारिस है वो, ही इज़ अ वर्दी सक्सेसर टू इसाक न्यूटन, कि इसाक न्यूटन के बाद उन्हीं का नंबर है। हुज चेयर ही हैज़, तो इसका मतलब क्या है कि स्टीफन हॉकिंग के पास इसाक न्यूटन की चेयर है, उनके बाद ये बैठे हैं वहाँ पर एट द यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज में। एंड आई स्टार्टेड बिकॉज आई हैड क्वाइट फॉरगॉटन दैट दिस मोस्ट ब्रिलियंट एंड कंप्लीटली पैरालाइज्ड एस्ट्रोफिजिसिस्ट, राइट, आई स्टार्टेड, मैंने बोलना शुरू किया, मैंने कहना शुरू किया, बिकॉज आई हैड क्वाइट फॉरगॉटन, क्योंकि मैं तो भूल गया था कि दिस मोस्ट ब्रिलियंट एंड कम्प्लीटली पैरालाइज, कि ये मोस्ट ब्रिलियंट और पूरी तरीके से पैरालाइज एस्ट्रोफिजिसिस्ट का मतलब होता है स्कॉलर ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स, branch of physics dealing with the stars, planets,